अब आवे मेरे फेवरेट ब्रांड की तरफ, बोट। मैं इसकी पहले से भी 2 डाटा केबल यूज़ कर रहा हूँ। उनकी परफॉर्मेंस देख के ही मैंने ये और मंगाई हैं। हाँ, ये है सही चीज़। देखो हाथ में लेके कुछ प्रीमियमनेस फील होता है। और लेंथ 1 मीटर से भी ज़्यादा, 1.5 मीटर। मेरे पूरे गज से भी ज़्यादा आ रही। बस अब इसकी चार्जिंग परफॉर्मेंस और देखनी। इस साइड में को रखो। पहला यूनिट बोर्ड का। अभी फ़ोन गिरते गिरते बच गया।